हेलो दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ लाई की सब्जी, जो लाई मैं अपने खेत से तोड़ के अब हम इसे धो लेंगे। 2-3 बार धोने के बाद साफ करके कट कर लेंगे। अब मैंने ली सूखी हुई लाल मिर्च, इसे भी हम थोड़ा भून लेंगे। भूनने के बाद फिर मैंने डाल दिया प्याज को भी थोड़ा भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे लाल मिर्च, हरी मिर्च, उसके बाद थोड़ा भून लेंगे। फिर डाल देंगे सब्जी। अब हम सब्जी को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद डाल देंगे इसमें हम नमक। फिर इसे 10-15 मिनट तक ढक के रख देंगे। अब बना लेंगे हम मंडुवे की रोटी। ये हमारा पहाड़ी नाश्ता तैयार है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करें।